वेलकम टू माय चैनल फाइन इन मिनट्स। फाइन इन मिनट्स, ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला। फाइन इन मिनट्स का मतलब क्या होता है, आपकी प्रॉब्लम चुटकियों में रातों रात गायब करूँगी मैं। किसकी? सर्दी खांसी जुकाम बुखार सब गायब सिर्फ एक रात में, है ना। आपको थोड़ा जादू जैसा लग रहा है ना, पर जादू तो कुछ नहीं। मैं जो बताऊँगी उससे आपका जादू हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। क्या करना है, सिर्फ राई का तेल लेना है। रात को सोने से पहले अपने पैरों में, या जिसको भी सर्दी हुई है, पैरों में अच्छे से उसकी मालिश करनी है और पैर के तलों में अच्छी तरह से लगा के सो जाना है। सिर्फ इतना करना है, पैरों में मालिश करनी है और तलों पे लगा के सो जाना है। सुबह उठते ही आपकी फोरहेड की सर्दी और खांसी जुकाम सब गायब हो जाएगा, है ना। चमत्कारी प्रयोग बहुत लोगों पे ट्राई किया और इसने असर भी दिखाया है। आप भी ज़रूर ट्राई करना। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर करना, क्योंकि बहुत चमत्कारी नुस्खा है ये, है ना। और मेरे कमेंट बॉक्स में जाके अपने एक्सपीरियंस मुझे बता देना। ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड गेट फाइन इन मिनट्स।